एक अच्छे बिजनेस को सेटअप करने के लिए यू नीड राइट सेट ऑफ पीपल। Raw is to start off, to begin with. Raw is beginning. भोपाल जो है वो तरक्की कर रहा है, शहर बढ़ रहा है और यहाँ के जो लोग हैं उनकी रिक्वायरमेंट्स बढ़ रही है। जो बड़े बड़े स्ट्रक्चर्स, बिल्डिंग्स और जो आ रहे हैं, बट उसके साथ जो फूड, फैशन जो है वो बढ़ता आ रहा है। सो मुझे लगता है कि बहुत ज़रूरी है कि यहाँ पर अच्छे लोगों का आना बहुत ज़रूरी है जो इस शहर को कुछ नया दे सके। रेलवे, स्पेशली हबीबगंज, एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहाँ पे आप मैक्सिमम लोगों तक पहुँच सकते हैं। एंड क्योंकि हबीबगंज जो है और इसको अभी बंसल ने जो टेक ओवर किया है, एंड बंसल इज़ कमिंग अप विद लॉट ऑफ न्यू फ्रेश आइडियाज़। तो वहाँ पे क्या होता है, जब दो लोग एक सेम पेज पे आ जाते हैं ना, तो फिर एक कुछ मैजिक होता है। एंड मुझे लगता है कि बंसल ग्रुप इज़ लाइक मैजिशियंस जो इस शहर के लोगों को कुछ नया और बिल्कुल हट के देना चाहते हैं। और जब आप ऐसे लोगों के साथ जुड़ते हो तो आपको लगता है कि यार इन लोगों के साथ जुड़ने के बाद आपको एक नया डायरेक्शन मिलेगा। सो मेरे लिए दिस प्लेस एंड स्पेशली विद बंसल जो इस पूरे प्रोजेक्ट को कर रहे हैं, दे आर लाइक दे विल बी सेटिंग अ न्यू बेंचमार्क इन द मार्केट। दिस इज़ दी हब राइट नाउ, दिस इज़ दी हार्ट ऑफ द सिटी। और जब आपके पास इतनी सारी अपॉर्चुनिटीज़ एक साथ क्लिक होती हैं, और मुझे नहीं लगता कि इंडिया में इससे पहला कोई ऐसा रेलवे स्टेशन है जिसमें ये सारी फैसिलिटीज़। एंड अपार्ट फ्रॉम दैट, जब कोई भी इंडिया में बहुत से लोग होते हैं जो इंटरनेशनल ट्रैवलर्स होते हैं, जब वो यूरोप जाते हैं और वो किसी स्टेशन पे उतरते हैं, सो फर्स्ट थिंग उनके दिमाग में एक चीज़ आती है कि यार हमारे पास ऐसा क्यों नहीं है, राइट। सो मुझे लगता है कि जो बंसल ने जो बहुत बड़ा स्टेप लिया है और जो जिस तरीके से इसको कर रहे हैं अटेम्प्ट, एंड जिस तरीके से टाइम बाउंड कर रहे हैं, विल बी वेरी एक्साइटिंग फॉर एवरीवन, स्पेशली विल बी लाइक अ गिफ्ट फॉर द पीपल ऑफ भोपाल। जब भी लोग मुझसे आगे पूछते हैं, और इंडिया में क्या होता है, आप कभी भी किसी भी जगह पे आप अपना वेंचर स्टार्ट करते हो तो लोगों का क्वेश्चन होता है, अच्छा यार कैसे हैं, हाउ आर द ओनर्स, कैसे हैं लोग, सो आई कीप टेलिंग देम कि आपको इस जगह में अगर आज आपने इन्वेस्ट नहीं किया ना, सो you'll be doing a mistake in future because this is very futuristic. आपको कोई भी बिजनेस को सक्सेसफुल करने के लिए क्या चाहिए होता है? अपॉर्चुनिटीज़, लोकेशन, राइट सेट ऑफ पीपल और आपके पास स्किल्स। तो स्किल्स मेरे पास हैं, बट बाकी जो 3-4 पैरामीटर्स हैं जो एक सक्सेसफुल वेंचर के लिए चाहिए, वो मुझे बंसल ने दिया। सो आई एम ग्लैड आई एम वर्किंग विद इन कोलैबोरेशन विद बंसल ग्रुप। और मेरे ऐसे जो लोग हैं, दोज हु वांट टू स्टार्ट डू अ न्यू बिजनेस, और दोज हु वांट टू कम अप विद न्यू स्टार्टअप, आई थिंक बंसल इज the place. This entire project which is coming up, there they can put their faith कि हाँ यार हम अच्छा करेंगे।